व्यूअर्स मेरे सामने एक बजाज की प्लेटिना बाइक है। गाड़ी के इंजन में साउंड आ रही है। ये गाड़ी को एक जगह और दिखाया गया तो हमारे मैकेनिक भाई ने इसमें बताया कि इसके क्रेंक का बेरिंग टूट गया है। गाड़ी के अंदर बुरी तरीके से साउंड आ रही है। तो सबसे पहले आपको आवाज़ भी सुनाएंगे और इस वीडियो में आपको ये भी बताते चलेंगे कि इंजन की साउंड को समझना थोड़ा टफ रहता है, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। वीडियो आपसे इसीलिए शेयर कर रहे हैं, आपको इसकी प्रॉब्लम भी दिखाते चलेंगे, इसकी आवाज़ भी सुनाएंगे। क्योंकि इंजन की आवाज़ को समझना, अगर इंजन के अंदर यहाँ पे साउंड लगेगा ना, फिर आप अगर जहाँ भी महसूस करेंगे फिर आपको ये लगेगा कि गाड़ी के अंदर यहाँ से साउंड आ रही है। अगर आप यहाँ पे सुनेंगे तो फिर आपको ये लगेगा कि गाड़ी के अंदर यहाँ से साउंड आ रही है। तो गाड़ी के इंजन को समझना था, साउंड को थोड़ा मुश्किल ही रहता है। मैं सबसे पहले इस गाड़ी की साउंड सुनाता चलूँगा, उसके बाद इस गाड़ी के अंदर कहाँ से प्रॉब्लम है वो आपको दिखाते चलेंगे। कभी कभी क्रेंक के बेरिंग की आवाज़ भी ऐसा लगता है जैसे कैमशाफ्ट का बेरिंग टूट गया, और कभी कभी कैमशाफ्ट का बेरिंग भी ऐसा लगता है जैसे क्रेंक का बेरिंग टूट गया हो। तो यह सब चीज़ों में कभी पिस्टन का आवाज़ भी लगता है क्रेंक का है। ऐसा समझना और कह पाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन जो पुराने मैकेनिक या फिर पुराने लोग होते हैं उनको थोड़ा नॉलेज रहती है, तब वो इंजन की आवाज़ को एक अच्छे से समझ लेते हैं। फिर भी आपको आवाज़ सुनाते चलेंगे और इसके अंदर क्या आवाज़ है वो आपको दिखाते चलेंगे। चाबी स्विच को ऑन करेंगे और यहाँ पे आपको सबसे पहले इसकी आवाज़ सुना देते हैं कि गाड़ी में किस तरीके से खड़खड़ाहट की साउंड आ रही है। तो व्यूअर्स, आपने गाड़ी के इंजन की साउंड का आवाज़ सुन लिया होगा। सबसे पहले इसका पेट्रोल पाइप को यहाँ से ओपन करेंगे और इसके फ्यूल टैंक को यहाँ से ओपन करने के बाद इसका टाइफिट ढक्कन ओपन करते हैं। हटाइएगा टंकी को फटाफट। पेट्रोल टंकी को हटाने के बाद इसके 4 नट ओपन करने के बाद टाइफिट ढक्कन को हटाएंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, कैमशाफ्ट के बेरिंग को चेक करेंगे। फटाफट ओपन कर रहे हैं। 100% इसके कैमशाफ्ट के बेरिंग में ही प्रॉब्लम रहेगा, क्योंकि ज़्यादातर ऐसी आवाज़ या फिर ऐसे केस को ना मैंने ज़्यादातर बजाज की डिस्कवर वगैरह या इस मॉडल में ही ऐसी प्रॉब्लम को फेस किया है। तो सबसे पहले टाइफिट ढक्कन ओपन करते चलेंगे, क्योंकि इस वीडियो में मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ। फटाफट यहाँ से ढक्कन को ओपन करने के बाद उस साइड से आपको दिखाते चलेंगे। इसके सबसे पहले कैमशाफ्ट को चेक करेंगे। रिवर्स इस साइड से खोला गया, इसके जब टाइमिंग को टॉप पे लिया गया, इसके टाइफिट को चेक किया गया। जब इसके अंदर देखा गया ना, तो सबसे पहले यहाँ पे देखें, इसके अंदर ये जो जाल है ना, इसका बेरिंग का पूरी तरीके से टूटा है और इसके कैमशाफ्ट के बेरिंग में ही प्रॉब्लम है। सबसे पहले इसके जाल का यहाँ से ये कल निकालेंगे। तो सबसे पहले ये देखिएगा, इससे क्लियर पता चलता है कि हमारी गाड़ी में यानी कि कैमशाफ्ट का बेरिंग पूरी तरीके से चला गया है। अब कैमशाफ्ट का बेरिंग चेक करने के लिए सबसे पहले इसके अंदर देख लीजिएगा और आपको इस तरीके से दिखाते चलेंगे। यहाँ से थोड़ा लोड देने के बाद ना, आप देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ पे फटाफट इसके 6 की एल की लगा के ना इसकी टाइमिंग गरारी को बाहर निकालते हैं और फटाफट कैमशाफ्ट को भी बाहर निकाल लेते हैं। मैंने गरारी को ओपन किया है। सबसे पहले बेरिंग को आप देख सकते हैं, इसकी आधी गोलियां भी यहाँ से ख़त्म हो चुकी हैं और कैमशाफ्ट का बेरिंग पूरी तरीके से डैमेज हो चुका है। अब फटाफट इसके लॉक को निकालने के बाद ना, यहाँ पे लॉक रहता है, लॉक को निकालने के बाद कैमशाफ्ट को पूरी तरीके से बाहर की तरफ लेते हैं। कैमशाफ्ट को बाहर निकालें, आप देख सकते हैं इसके पूरी तरीके से ना आधे छर्रे बेरिंग के गायब हो चुके हैं। तो पूरी तरीके से समझ आता है कि इसका क्रेंक का बेरिंग भी, कैमशाफ्ट का बेरिंग खराब है। और फटाफट इसके अंदर कैमशाफ्ट का बेरिंग दूसरा डालते हैं। इसको निकालने के बाद फिट करते हैं। उसके बाद आपको गाड़ी की आवाज़ सुनाते चलते हैं। आप बेरिंग को देख सकते हैं पूरी तरीके से, यहाँ पे देख सकते हैं डैमेज हो चुका है। फटाफट इसके अंदर दूसरा बेरिंग ऐड करते हैं और आवाज़ सुनाते चलेंगे आपको।
रिवर्स कैम शाफ्ट के अंदर मैंने एनबीसी का बेरिंग ऐड किया है और इसके अंदर बेरिंग ऐड करने के बाद सिर्फ इसकी कैम शाफ्ट को अच्छे से फिट करने के बाद आपको इस गाड़ी के अंदर दिखाते चलेंगे क्या प्रॉब्लम रहती है, क्या प्रॉब्लम का सलूशन मिलेगा या नहीं, क्योंकि गाड़ी के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ इसके कैम शाफ्ट के बेरिंग का ही साउंड था। और ये वीडियो में आपको बताना रहेगा कि ये काफ़ी कठिन रहता है, इंजन की आवाज़ को समझना काफ़ी ज़्यादा टफ है। फटाफट इसकी कैम शाफ्ट को फिट करते हैं। फिट करने के बाद गाड़ी में टाइफिट ढक्कन लगा के इसके टाइफिट वगैरह अच्छे से सेट करने के बाद गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद आपको इसकी आवाज़ सुनाते चलते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। फटाफट इसको फिट कर लेते हैं। गाड़ी को कंप्लीट फिट कर चुके हैं, सिर्फ गाड़ी आपको स्टार्ट करके दिखाते चलेंगे गाड़ी के अंदर साउंड ठीक होता है या नहीं। फ्यूल टैंक को भी टाइट कर दिए हैं, सारी चीज़ों को लगा चुके हैं, सेल्फ का उपयोग करेंगे और यहाँ पे आपको साउंड सुनाते चलेंगे। तो गाड़ी के अंदर जो इंजन के अंदर साउंड आ रही थी ना, वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गई है। आपको ये बताना रहेगा जब भी ऐसी प्रॉब्लम आए किसी भी गाड़ी में ना, कैम शाफ्ट राकर को अच्छे से चेक करिएगा, यहाँ से साउंड आने की पूरे चांस रहते हैं। इंजन की साउंड, क्रेंक की बेरिंग भी कैम शाफ्ट जैसी लगती है। ये सब यही बताना आपको रहेगा जब भी ऐसी प्रॉब्लम आए तो कैम शाफ्ट के बेरिंग वगैरह ज़रूर चेक करते चलें। तो उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करिएगा। चैनल पे अगर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।